चलिए आज मैं आपको सिखाती हूँ कि ज़िंदगी का रायता बीट रूट का रायता कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए आपको लेना होगा एक चुकंदर, हाँ बीट रूट अंग्रेज। चलिए उसको बहुत मेहनत करके छील लीजिए क्योंकि वो बहुत मेहनत का काम है। उसके बाद इसको धो लीजिए और इसको करिए चॉप करने के बाद एक डब्बे में पानी डालिए और नमक डालिए और फिर इसको डाल के मिक्स और फिर ढक के इसको 5 मिनट के लिए अच्छे से पका लीजिए। 10 मिनट में अच्छे से बॉईल हो जाएगा। उसके बाद एक पतीले में लीजिए दही, मेरे पास घर की जमी हुई दही थी वही लेना है। फिर आती है इसको फेंटने की बारी, जिसमें कि अगर आप अमीर होंगे तो आपके पास वो स्टील वाला हो घोटने वाला होगा, बाकी हमारे पास दाल वाला था तो हम लोग तो ये यूज़ कर लेते हैं। उसके बाद इसको करिए ठंडा और पूरी मेहनत लगाकर इसको करिए कद्दूकस। इसको करने में पता चल गया बस मैं बन गई मास्टर शेफ़, हो गया मेरा। उसके बाद इसमें से आपको रस निकालना है, हाँ वैसे ही जैसे कुछ लोग आपकी ज़िंदगी से निकाल के चले जाते हैं, पर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ओके, उसके बाद हम लेंगे रायता, उस पर डाल देंगे बीटरूट और उसको करेंगे मिक्स। उसके बाद इसमें डालेंगे नमक और लाल मिर्ची का पाउडर जो कि घर का बना हुआ था। उसके बाद राई, कड़ी पत्ता और मिर्ची से छौंक लगा देंगे और फिर छोटे टेस्ट करके इसको करती है पास। थैंक यू।